हर्टिएस्ट एंजल्स। आज मैं इस अपने YouTube चैनल के माध्यम से प्यारे एंजल्स से एक छोटी सी अपील करना चाहूँगा कि डे बाय डे अब गर्मी का मौसम आ गया है और गर्मी डे बाय डे बढ़ते चला जा रहा है। तो मैं अपने एंजल्स से कहना चाहूँगा कि वो अपने घर के छत पे, अपने आंगन में या दरवाजा पे पंछियों के लिए एक छोटा सा कटोरा में कुछ अनाज और एक दूसरे कटोरे में थोड़ा सा पानी रखें, क्योंकि आप वो एंजल्स हैं जिनको नेचर से काफ़ी प्यार है और आप इस नेचर के लिए और पशु पंछियों के लिए जरूर करें। ये मेरा आपसे अपील है। थैंक यू।